السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الهداة المهديين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق الصادقين: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. میں آدھے منٹ میں بات عرض کر دوں کہ دو سال سے تقریباً میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہے. میں زیادہ تر اسپتال میں رہتا ہوں، اس وقت میں ایک اسپتال ہی میں گویا ہوں اور یہیں سے میں یہ مجلس پڑھ رہا ہوں. ممبر مجھ سے دو سال سے چھوٹا ہوا ہے. بہرحال میں مولا کا خادم تھا، ہوں اور انشاءاللہ مرتے دم تک رہوں گا. جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اس میں ارشاد الہی ہو رہا ہے، جیسے کل میں نے عرض کیا تھا کہ رسول ہم نے آپ کو صرف اور صرف اور صرف ایک مقصد کے لیے بھیجا ہے، اور وہ یہ کہ آپ تمام انسانوں کے لیے، چاہے وہ یوروپ میں رہتے ہوں، چاہے امریکہ میں رہتے ہوں، چاہے ایشیا میں رہتے ہوں، چاہے افریقہ میں رہتے ہوں، کوئی بھی انسان کسی بھی جگہ رہتا ہو، کوئی بھی اس کا رنگ ہو، کوئی بھی اس کی زبان ہو، ان سب کے لیے ہم نے آپ کو ایک پیغمبر کی حیثیت سے بھیجا ہے. آپ ہمارا پیغام لے کر گئے ہیں، جس میں آپ سمجھاتے بھی ہیں اور آنے والی مشکلوں سے آگاہ بھی کرتے ہیں، لیکن اکثر لوگوں کی یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام وہ دین ہے کہ جو، ایک بات میں بتا دوں یہاں کے اوپر کہ دو لفظ عربی زبان میں ہیں، ایک ہے دین، ایک ہے مذہب. مذہب آپ سمجھیے گروپ کو کہتے ہیں یا گروہ کو کہتے ہیں، اور دین کمیونٹی کو کہتے ہیں. اسی لیے اللہ نے جو کچھ بنایا ہے وہ دین بنایا ہے، وہ سب کا ہے. تو وہ جو نسخہ ہدایت بنا رہا ہے وہ بھی سب کے لیے ہے. اس سے اس کی طرف سے آنے والی چیزوں کی پہچان ہی ہے کہ اس میں ڈفرینسیشن نہیں ہوتا، اختلاف نہیں ہوتا. پانی برستا ہے سب کے لیے، سورج چمکتا ہے سب کے لیے، ہوائیں چلتی ہیں سب کے لیے. اسی طرح سے اس نے دین جو بنایا وہ بھی سب کے لیے بنایا ہے. اب یہ ہماری کوتاہی ہے کہ ہم اس کے دین کا پیغام سب تک نہ پہنچا سکیں. ارشاد ہوتا ہے کہ اکثر نہ، لیکن اکثر لوگوں کے سمجھ میں بات نہیں آتی، اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ مختلف کمیونٹیز میں، مختلف گروپوں میں تقسیم ہو جاتے ہیں. دین آیا ہے ملانے کے لیے، وہ بنام مذہب آپس میں لڑانا شروع کر دیتے ہیں. یہی انسان کی سب سے بڑی مصیبت ہے. اب ہم کو دیکھنا ہوگا کہ یہ جو عالمی یا انٹرنیشنل دین ہے، اس کی بنیاد کہاں پر رکھی گئی ہے. وقت بہت کم ہے، 20 منٹ کا وقت مجھے دیا گیا ہے. میں اس میں کیا عرض کروں کیا نہ کروں، لیکن باہر جو کچھ میرے مکان میں ہے اس میں مصائب بھی شامل ہیں، میں عرض کرتا ہوں آپ کے سامنے. چونکہ دین کی بنیاد سارے انسانوں کے لیے ڈالی گئی ہے، سارے انسانوں کے فائدے کے لیے ڈالی گئی ہے، اس لیے اس کے جو نسخے ہیں، جو دوائیں ہیں، وہ بھی ایسی ہیں کہ جس میں کسی کمیونٹی کا سوال نہیں ہے، ہر ایک کے لیے. مثلاً ہماری شریعت کی بنیاد ہے عقل کے اوپر، ریزننگ کے اوپر، بدھی کے اوپر، انٹلیکٹ کے اوپر. اور ہمارے یہاں یہ اصول ہے شریعت کا، جو علماء ان سے آپ پوچھ لیجئے کہ جو شے عقل کے خلاف ہو، ریزننگ کے خلاف ہو، بدھی کے خلاف ہو، اس کو شریعت سے نکال پھینکو. چاہے وہ کوئی عالم بتا رہا ہو، چاہے فاضل بتا رہا ہو، یا خدا نخواستہ کوئی مجتہد بتا رہا ہو، پہلے یہ دیکھو کہ وہ عقل کے خلاف تو نہیں ہے. اگر وہ عقل کے خلاف ہے تو اسے اسلام سے نکال کر پھینک دو. اس کا مطلب یہ کہ اسلام کا پہلا ٹارگیٹ یہ ہے کہ جو اسلام کے ماننے والے ہیں وہ عقل مند ہوں، وہ ذہین ہوں، وہ انٹیلیجنٹ ہوں، ڈفر، بیوقوف اور بدھو نہ ہوں. لیکن آج بدقسمتی سے مسلمانوں کی سب سے بڑی پرابلم یہ ہے کہ دنیا ان کو بیوقوف بنا رہی ہے، وہ بیوقوف بن رہے ہیں اس لیے کہ ان کے پاس عقل ہی نہیں ہے. تو پہلی فاؤنڈیشن، پہلی بنیاد جو اسلام کی رکھی گئی ہے وہ ریزننگ کے اوپر ہے، عقل کے اوپر ہے، انٹیلیجنس کے اوپر. یہ میں ایک علامت آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہر وہ شے کہ جو عقل کے خلاف ہو، بدھی کے خلاف ہو، ریزننگ کے خلاف ہو، اس کا مسلمانوں سے تعلق ہو سکتا ہے مگر اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. اسی لیے میں نے آج ہی ایک حدیث دیکھی جو میں عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے، اور وہ یہ ہے آج ہمارے فرقے میں جو مصیبت آئی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ ساری بلائیں جو ہیں وہ ہمیں، میں خود عالم تو نہیں ہوں لیکن علماء کے خاندان سے میرا تعلق ہے، وہ مولوی حضرات کی طرف سے آ رہی ہیں. یہ مسئلہ بھی شریعت نے حل کر دیا ہے، کیونکہ ارشاد ہوا ہے کہ عالم وہ نہیں ہے کہ جو مشکل کو، عالم وہ نہیں ہے کہ جو آسان کو مشکل بنا دے. کوئی مسئلہ آسان ہے اس کو مشکل بنا دے تو سمجھ لو کہ وہ عالم نہیں ہے. عالم وہ ہے کہ جو مشکل کو آسان بنا دے. اگر آپ دیکھیں تو رسول اللہ کی سیرت بھی یہی ہے، مولا علی کا بھی انداز یہی کہ ہمیشہ ان کے سامنے مشکل سے مشکل مسئلہ لایا گیا، انہوں چٹکی بجاتے اس کو آسان سے آسان کر دیا. مولا علی گھر کے باہر نکلے ہیں، گھوڑے پر سوار ہوئے ہیں،
और कहीं सबर पर तशरीफ ले जा रहे हैं। यहूदी हमेशा से बहुत तेज़ और बहुत चालाक लोग होते हैं। जब मौला घोड़े पर बैठ गए और घोड़े की लगाम हाथ में ले ली और चाहते थे कि आगे बढ़े, वो आ गया सामने आने के बाद, कहा कि या अली आप सफ़र पर बाद में जाइएगा, पहले एक सवाल का मुझे जवाब देते जाइए ताकि इस्लाम के बारे में मुझे तस्कीन हासिल हो जाए। ये सब जो चालाक लोग होते हैं उनका सवाल का अंदाज इसी तरह से होता है। मैंने पूछा क्या सवाल है तुम्हारा, ये नहीं कहा मैं सफ़र में जा रहा हूँ बाद में आगे पहुँच रहा हूँ। तो उसने कहा कि मेरा सवाल ये है कि आप जाने से पहले बताइए कि इस्लाम की डिफिनेशन क्या है, इस्लाम की तारीफ क्या है, इस्लाम किसे कहते हैं। मौला मुस्कुराए, उसको नई बात कहा कि इस्लाम की डिफिनेशन बहुत शॉर्ट है, बहुत मुख्तसर है, बहुत छोटी सी है। उसने पूछा क्या, कहा कि अत्ताअतुल अमरिल्लाह व शफ़क़तुल खल्क़िल्लाह, इस्लाम बस इसके अलावा कुछ नहीं है कि तुम अम्र इलाही अल्लाह के जो हुक्म है उसके सामने सर झुकाए रहो, उसकी इताअत करते रहो। दूसरी चीज़ यह है कि वह शफ़क़तुल खल्क़िल्लाह, मौला ने फरमाते कि मेहरबानी का सलूक करो मुसलमानों के साथ, मेहरबानी का सलूक करो शियों के साथ, मेहरबानी का सलूक करो सुन्नियों के साथ, ये नहीं है। बल्कि मौला फरमाते हैं अल्लाह खल्क़िल्लाह, यानी तुम उस अल्लाह का दीन मान रहे हो जो चूटियों को पैदा करने वाला है, जो मक्खियों का पैदा करने वाला है, जो जानवरों का पैदा करने वाला है, जो इंसानों को बनाने वाला है, हिंदुओं को भी उसी ने बनाया है, मुसलमानों। तो आप फरमाते हैं वह शफ़क और तौला खल्क़िल्लाह, जिस खिलकत की नस्बत भी अल्लाह की तरफ होगी, उसको अल्लाह ने पैदा किया है, उसके लिए तुम एक मेहरबान दोस्त की हैसियत से बन के जाओ, ज़ालिम व जाबिर और डाकू व खूनी बन के ना जाओ। और यह सुनकर वो सर झुकाकर चला गया। तो यहाँ से भी इस्लाम का जो आलमी रुख है, इंटरनेशनल रुख है, वो सामने आता है कि एक मुसलमान वो है कि जो दाढ़ियों के पीछे चलता है, लंबी लंबी दाढ़ियों के पीछे, लंबे लंबे कुर्तों के पीछे चलता है, ऊंचे ऊंचे पैजामों के पीछे चलता है, करख्त आवाज़ में बात करने वालों के पीछे चमकते चलता है। ये ऐसे चलने वाले लोग इस्लाम से धोखा खा जाएंगे। इस्लाम सबसे पहले देखता है कि जो हमारे सामने मुसलमान खड़ा हुआ है वो इंसान भी है कि नहीं है। अगर वो इंसान है तो वो इंसान उन से बना है, यानी इंसान वो है जो दूसरों से मोहब्बत करे, दूसरों से प्यार करे। अगर वो दूसरों से नफरत कर रहा है, दूसरों से की दुश्मनी उसके दिल में मौजूद है, तो न वो इंसान है न वो मुसलमान। तो इस्लाम चूंकि एक आलमी दीन है, इंटरनेशनल दीन है, लिहाजा उसके जो उसूल और कवायद हैं वो सब भी इंटरनेशनल रंग रखते हैं और उनमें भी आफाकियत पाई जाती है। ये मुसलमानों को समझना चाहिए। इसके लिए सबसे पहले जो बात ज़रूरी है कि हमको ये देखना पड़ेगा कि कौन सी चीज़ें किसी कम्युनिटी को मिटाती हैं और कौन सी चीज़ें किसी कम्युनिटी को आगे बढ़ाती हैं। आप मुझे दुनिया की नॉन हिस्ट्री में जो तारीख हमारे सामने है हज़ारों बरस की, सैकड़ों बरस की, उसको पूरी तरह से पढ़ने के बाद हिंदुओं में, मुसलमानों में, क्रिश्चियंस में, बुद्धिस्ट में बता दें कि कोई कम्युनिटी, कोई ख़ानदान, कोई ग्रोह ऐसा कभी दुनिया में आगे बढ़ा है कि जो जाहिल हो। आपको सैकड़ों या अगर आप हज़ारों बरस की तारीख है, मकबल तारीख से भी आप देखेंगे तो जहालत तरक्की और इज्जत की दुश्मन है। जहाँ जहालत होगी वहाँ इज्जत और तरक्की नहीं मिल सकती। और किया आपने, इसलिए इस्लाम ने सबसे ज़्यादा इल्म के ऊपर जोर दिया है। सबसे कुरान का जो पहला सूरा उतरा है उसमें भी सबसे पहले इल्म का जिक्र किया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इक़्रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी ख़लक़, ख़लक़ल इंसाना मिन अलक़, इक़्रा रब्बुकल अकरमु लज़ी अल्लमा बिल क़लम, अल्लमल इंसाना मा लम यअलम। यहाँ भी इंसान की जो पहली डिफिनेशन दी जा रही है वो यह है कि इंसान को अल्लाह ने पैदा किया, उसमें एक सलाहियत दी कि अल्लाह ने उसको पढ़ाया, लिखाया, सिखाया। वो एक इशारे के तौर पर कहा गया कि कलम के ज़रिए से। तो कुरान में भी इल्म के ऊपर सबसे ज़्यादा जोर दिया गया है। हमारे यहाँ लोग ये देखते हैं कि जो सैयद हो वो ऊँचा है, जो शेख हो वो नीचा है, जो मिर्ज़ा हो वो नीचा है, सैयद साहब ऊँचे हैं, कुरान कहता है। ऐसा कुछ नहीं है। शरफ़ इंसान को पैदाइशी तौर पर नहीं मिलता, आम इंसानों को पैदाइशी तौर पर नहीं मिलता, बल्कि वो खुद शरफ़ को हासिल करते हैं। शरफ़ के हासिल करने की जो सीढ़ी बताई है वो यही है कि जो हल यस्तविल्लज़ीन यालमूना वल्लज़ीन ला यालमून, इंसान जब तक जहालत में रहेगा वो उसके बराबर नहीं हो सकता कि जिसके पास इल्म है। न सियादत किसी को आगे बढ़ाती है, न मिर्ज़ाइयत किसी को आगे बढ़ाती है, न पठान होना किसी को आगे बढ़ाता है, कोई शय आगे नहीं बढ़ाती। जब इंसान के पास इल्म आता है तो इल्म वो ताकत है जो इंसान को ऊंचा कर देती है, और जहालत वो कशिश है जो इंसान को पस्ती में गिरा दिया करती है। इसलिए मैं इस माह मुहर्रम में, इस मुख्तसर सी तकरीर में अपनी कौम से
उन अहमद ताहिरी के नाम के ऊपर के, जिसमें कभी कभी पैसा था कभी पैसा नहीं था, कभी दोस्त थे कभी दोस्त नहीं थे, कभी उनके गर्दनें जो थी वो तलवारों के नीचे थी, कभी जहर का प्याला पिलाया जा रहा था उनको, ये सब था उनके पास। लेकिन आप इन 14 मासूमीन की ज़िंदगी में एक सेकंड मुझे ऐसा नहीं दिखा सकते हैं कि जहाँ ये हों और नॉलेज ज्ञान और इल्म हो, हमेशा इनके पास इल्म रहा। कितने अफसोस की बात है कि हमारे वो 14 इमाम जिनसे हम मोहब्बत करते हैं प्यार करते हैं मगर हम उनकी पैरवी नहीं करते, इसलिए कि हमारी मुश्किल ये है कि हम अहमद ताहरीन से मोहब्बत करते हैं मगर उनकी मारिफत नहीं रखते। मोहब्बत के साथ साथ मारिफत मोहब्बत से ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए कि जहाँ मोहब्बत होती मारिफत नहीं होती है, वहाँ इंसान मोहब्बत के चक्कर में ऐसी चीज़ें कर देता है कि जिससे साहिब मोहब्बत को नुकसान पहुँचने का अंदेशा होता है, जो आजकल हमारे यहाँ हो रहा है उसकी मैं तफसील में जाना नहीं चाहता, वो खुद भी एक कंट्रोवर्शियल चीज़ बन जाएगी। लिहाजा मेरी गुजारिश है कि आप मौला अली को देख लीजिए मसलन, तो मौला अली को ये निकाल जा रहा है कि मैं दौलत का दरवाज़ा हूँ, मैं सोने और चांदी का दरवाज़ा हूँ, मैं बादशाहत का दरवाज़ा हूँ, बल्कि एहसास हो रहा है कि आना मदीनतुल इल्म वली बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ, मेरा भाई अली उसका दरवाज़ा है। तो अगर कोई अपने ऊपर या अपने बच्चों के ऊपर इल्म नॉलेज और ज्ञान के दरवाजे को बंद कर रहा है तो गोया वो मौला अली के दरवाजे को बंद कर रहा है। जो अपने घर के ऊपर मौला अली के दरवाजे को बंद करे, अपने बच्चों को मौला अली के दरवाजों को बंद करे, वो मौला अली का चाहने वाला तो हो सकता है मगर बामारिफत मोहब्बत करने वाला नहीं हो सकता। इससे खुद मौला अली के मिशन को भी नुकसान पहुँचेगा और ख़ुद उसको भी नुकसान पहुँचेगा। इसीलिए बाद जुहला जो हैं वो जवाहिर में इस्लाम को ढूँढा करते हैं, वो देखते हैं जिसके दाढ़ी है वो मुसलमान, जिसके माथे पर गट्टा है वो मुसलमान, जिसके बगल में कुरान है वो मुसलमान, जिसके जो हाफिज़ कुरान है वो मुसलमान, जो हाफिज़ हदीस है वो मुसलमान, जो हज किए हुए है वो मुसलमान। लेकिन करबला के मैदान में हम जब आते हैं तो इस्लाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने वारिस इस्लाम से चंद घंटों में इस मसले को साफ़ कर दिया, और वो यूँ साफ़ कर दिया इजमाए मौर्रखीन इमाम हुसैन के मुकाबले पर करबला के मैदान में जो यजीदी लश्कर आया था वो नमाज़ें भी पढ़ रहा था, रोज़े भी, आशूर के दिन रोज़ा रखे हुए थे, उसके अलावा तिलावत कुरान कर रहे थे, हाफिज़ भी थे, कारी भी थे, हाजी भी थे। जितनी ज़ाहरी शर्तें इस्लाम के लिए बताई जाती हैं वो सब कातलान हुसैन में मौजूद थी, मगर जब वो जुल्म पर कमर बांधते हैं तो ना हज काम आएगा, ना कुरान की तलावत काम आएगी, ना हिफ्ज़ कुरान काम आएगा, कोई शय काम ना आएगी अगर किसी मिजाज में जुल्म पाया जाता है। क्यों? इसलिए कि मैं तो कुरान को छोड़ नहीं सकता, इसीलिए कुरान, इसलिए कि कुरान मजीद में इरशाद है कि अफ़ना जालुल मुस्लिमीन अकल मुजरमीन, अगर तुम मुसलमान होना चाहते हो तो सबसे पहले क्राइम को छोड़ो, जो क्रिमिनल है वो मुसलमान नहीं हो सकता, जो मुसलमान है वो क्रिमिनल नहीं हो सकता। तो सबसे पहले अगर किसी के इस्लाम को हमको देखना है तो देखना है कि वो क्रिमिनल तो नहीं है। अगर कोई चोर है तो वो अपने को मुसलमान कहे लेकिन वो चोर नहीं हो सकता, अगर कोई डाकू है तो वो अपने को मुसलमान कहे लेकिन वो मुसलमान नहीं हो सकता, अगर कोई आईएस का या किसी और दहशतगर्द तंजीम का मेम्बर है, मुसलमान हो तालिबान हो या कोई हो, वो मुसलमान नहीं हो सकता। इसलिए कि इस्लाम की बुनियादी शर्त यह है कि इंसान के मिजाज में जुल्म ना हो बल्कि शफ़क़त और मेहरबानी हो। यही करबला के मैदान में हमको दिखाई दे रहा था। एक तरफ वो लोग थे कि जो मुजस्सम जुल्म और सितम का मुजस्मा बने हुए थे, दूसरी तरफ इमाम हुसैन थे कि जो उन लोगों को बख्शने के लिए तैयार थे जिनको बख्श देने की हिम्मत कोई रहीम से रहीम और करीम से करीम इंसान भी नहीं कर सकता है। आज मुहर्रम की दूसरी तारीख है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला में तशरीफ़ ले आए अपने काफिले के साथ, जिसमें बेघर बीवियाँ भी थीं, शहजानियाँ भी थीं, बच्चे भी थे, साथी भी थे, बहुत मुसर तादाद थी, घटते घटते 72 आदमी बड़े वाय रह चुके थे जब इमाम करबला में वारिद हुए। ये मुत्तफ़क अलैह तारीख का फ़ैसला है कि इमाम जिस घोड़े पर सवार थे वो घोड़ा चलते चलते जब करबला में पहुँचा तो रुक गया, इमाम ने एक घोड़ा बदला वो भी वहीं पर रुक गया, दूसरा घोड़ा बदला वो भी वहीं पर रुक गया, 7 घोड़े इमाम ने बदले और 7 घोड़े जो थे वो उस मकाम से एक कदम आगे बढ़ने के लिए तैयार नहीं हुए। इसका मतलब ये है कि जानवर पर भी जब अम्र इलाही नाजिल होता है तो वो भी अल्लाह का मुसी हो जाया करता है। उसको बता दिया गया कि यह कुर्बानी की जगह है, यह भागने की जगह नहीं है। हर घोड़ा जब इमाम को रुक गया तो इमाम ने पूछना शुरू किया करीब वालों से
कि भाई इस करियर का नाम क्या है। लोगों ने अलग अलग नाम बताए, आखिर में एक शख्स ने कह दिया कि मौला इस करियर का नाम करबला भी है। मौला ने कहा कि बस हमारा काफिला रुक जाए, हमारी मंजिल आ गई, यही करबला वो जगह है कि जहाँ हमारे खेमे लगाए जाएंगे मगर जलाए जाने के लिए, या हमारे बच्चों की गर्दनें काटी जाएंगी, या हमारे अरीजों की और दोस्तों की लाशें घोड़ों से पामाल होंगी। यहाँ हम ज़मीन खरीदेंगे, ज़मीन हमारी मिल्कियत होगी, उसी ज़मीन पर हम खड़े होंगे, मगर दुश्मन का लश्कर हम पर हमला करके और हमारे बच्चों को शहीद कर देगा, हमारे साथियों को शहीद कर देगा, हम सब शहीद हो जाएंगे, मगर जो ज़मीन हमारी है हमें इस ज़मीन पर कब्र बनाने की इजाज़त नहीं मिलेगी। यही वो बात थी कि जिसको इमाम ज़ैनुलाबदीन बराबर याद किया करते थे। यहाँ तक कि आपके जब वक्त वफात करीब आया है तो आपने अपने इमाम ज़ैनुलाबदीन अलैहिस्सलाम का, तो आपने अपने बच्चों से कहा कि मुझे इस तख्त से उतार कर ज़मीन पर लिटा दो। बच्चों ने जब ज़मीन पर लिटाना चाहा तो आपने फरमाया कि ज़मीन को साफ न करो, इसको ऐसे जो कंकड़ पत्थर पड़े हैं वो रहने दो, मुझे इसी पर लिटा दो। अब बच्चों को हैरत हुई कि इमाम बीमार हैं, जख्मी भी हैं फोड़े और फुंसी की वजह से, तो उन्होंने कहा कि आप कहा कि नहीं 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 मैं जो कह रहा हूँ वो करो। अब बच्चे मजबूर होकर लिटा दिया, तो बच्चों ने पूछा आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? कहा कि मैं ऐसा इसलिए कर रहा हूँ कि तुमने कम से कम एक चादर बिछा ली है, मगर जिस बाप का बेटा मैं हूँ वो करबला के मैदान में झुलसती हुई कंकर की ज़मीन के ऊपर पड़ा हुआ था और कोई उस पर जिस पर एक चादर बिछाने वाला न था। वह सयाजमीन और ज़लमू अयम।